हीट वेव जैसी सिचुएशन के बाद अब जम्मू कश्मीर में मौसम फिर बदलने वाला है। मेट डिपार्टमेंट के मुताबिक आज और कल मौसम बदल सकता है। बारिश, थंडरस्टॉर्म, हेलस्टॉर्म और तेज हवाएं देखने को मिल सकती है। जैसा कि आप सबको पता है कि इन दिनों लगातार जो है हीट वेव जैसी सिचुएशन चल रही थी और अब मेट डिपार्टमेंट के मुताबिक 20 और 21 में यानी कि आज और कल जो है मौसम बदल सकता है। बारिश देखने को मिल सकती है और साथ ही तेज हवाएं भी देखने को मिल सकती है। जी नाज़रीन, जैसा कि आप सबको पता है कि इन दिनों जो है हीट वेव जैसी सिचुएशन जम्मू कश्मीर में चल रही थी। अब मेट डिपार्टमेंट के मुताबिक अब जो है बारिशें हो सकती है 20 और 21 मई को, यानी कि आज और कल जो है बारिशें हमें देखने को मिल सकती है और साथ ही हेलस्टॉर्म, थंडरस्टॉर्म और तेज हवाएं भी इस दौरान चल सकते हैं। इसीलिए फार्मर्स के लिए भी एडवाइजरी जारी की गई है, जिसमें उन्हें बताया गया है कि 23 मई तक वो अपने सारे एक्टिविटीज जो है वो फिलहाल सस्पेंड करे, चाहे वो फार्मिंग एक्टिविटीज कोई भी हो, स्प्रेइंग हो या बाकी एक्टिविटीज जो भी हो वो फिलहाल सस्पेंड करे। और लोगों से भी अपील की गई है कि थंडरस्टॉर्म के दौरान लूज स्ट्रक्चर इलेक्ट्रिक पोल से वो परहेज करे, बोटिंग जैसी एक्टिविटीज से फिलहाल के लिए परहेज करे। और फिलहाल अगर हम देखें उसके बाद जो है मौसम में बेहतरी आ सकती है और उसके बाद अगर हम देखें तो ईद भी आने वाली है, उसमें भी बताया गया है कि मौसम उन दिनों जो है ठीक रहेगा, यानी कि उन दिनों बारिशें नहीं होंगी। ये मेट डिपार्टमेंट की तरफ से कहा गया। फिलहाल 20 और 21 मई को बारिशें देखने को मिल सकती है, हवाएं देखने को मिल सकती है और साथ ही इन दिनों जो है हेलस्टॉर्म का भी खतरा बताया गया है। मजीद क्या वेदर अपडेट्स आएंगे आप तक जरूर पहुंचाएंगे। फिलहाल के लिए दीजिए मुझे इजाजत। अल्लाह हाफिज।